भाई वॉल्यूम का लेवल अभी सही दिखा है तो भाई पूछिए मत, बहुत बड़ा गड़बड़ हो गया दोस्तों। माइक में एक माइनस बटन दिया रहता है, पता नहीं कंपनी ने क्यों दिया है। माइनस किसको चाहिए भाई? आज का ऑडियो भी लगभग ऐसा ही हो गया है। वो माइक में माइनस बटन को उखाड़ के फेंक के उसको फेविक्विक चिपका के ऐसे सेट कर दूंगा, वो जिंदगी में कभी माइनस में ही नहीं जा पाएगा। गुड आफ्टरनून दोस्तों, राम राम, जय हनुमान दोस्तों, नमस्ते। आज फिर से हमारे साथ भाई जुड़ चुके हैं। भाई पहली बार जब आप हमारे साथ कैंपिंग किए थे, कैसा लगा आपको? मजा आया कि नहीं? अच्छा लगा ना। एंजॉय किए तो हमारे साथ? भाई ने तो बहुत एंजॉय किया, लगता तो ठंडा था, बहुत ठंडा बहुत था आजकल, लेकिन हालांकि थोड़ा सा मतलब ठंड कम हो गया, थोड़ा सा कम हो गया। अभी बिना जैकेट भी खड़े हो पा रहे हैं ना, पहले नहीं हो पा रहे थे, एक्सट्रीम ठंड हो रही थी, मतलब धूप के साथ भी ठंड थी। आजकल चलेगा। लोकेशन भी कैसा लगा? अच्छा लोकेशन पहले तो पीछे ये एक छोटा सा जंगल देखिए, इस तरफ हमारा झील लेक कह सकते हैं, और लेक के उस साइड जंगल। ये भी वन ऑफ द फेवरेट लोकेशन में से एक है मेरा, बहुत पसंद आता है, काफ़ी पीसफुल भी है, खूबसूरत भी। बाकी जाला लाते तो फिशिंग वगैरह ट्राई करते ही है। जैसे लास्ट टाइम तो फिशिंग इन्होंने ट्राई किया था, देखा तो होगा। ये वही लोकेशन है। एक बार ना यहाँ के लोकल लोग बोल रहे थे, इतना बड़ा सा एक सांप क्रॉस करके ये रिवर, ये लेक क्रॉस करके गया था। यही लोकेशन है, पूरा पानी को चीरते हुए पूरा गया था, बोल रहा था ना। वो होगा क्योंकि ऊपर जो है ना पहाड़ी, हाँ वो जंगल, वहाँ पर से वैसे आया होगा। इधर से क्रॉस करते हुए उधर तक, वो सामने वो एक जंगल दिख रहा है ना, वहाँ तक गया, ऐसे बता रहे थे भाई। क्योंकि वो उनके रिश्तेदार में कोई रहेंगे उस तरफ, हाँ मिलने के लिए गए होंगे, पता नहीं भाई, रिश्तेदार के घर जाए, हमारे यहाँ ना आए भाई, शादी वगैरह वो फंक्शन अटेंड करने के लिए गए होंगे। बाकी सरफेस तो प्लेन मस्त है एकदम, ग्रीनरी यहाँ पे, क्योंकि पानी के पास है ना। टेंट सेटअप कर लेते हैं यहाँ पे, फिर कार्यक्रम बढ़ाएंगे आगे। और भाई रास्ते में कुछ क्लिप्स लेने का मेरा मन था, बहुत सारे हमारे जो यूट्यूब फैमिली में से बोल रहे थे रास्ते में भी कुछ शॉट्स बनाइए, या फिर घर से निकलते वक्त कुछ शॉट्स बनाइए। हड़बड़ी में निकले, भाई को कैप्चर करना था, इनको पकड़ना था, सब करते करते टाइम नहीं हुआ। नहीं तो अंधेरा हो जाता ना, इसलिए फटाफट से भाग के आना पड़ा। अभी सेटअप करते हैं, नेक्स्ट टाइम ट्राई करेंगे भाई वो सब। लकड़ी ढूंढो अभियान शुरू कर देंगे। क्या खूबसूरत सनसेट भाई, देखो मजा आ रहा है, पानी में रिफ्लेक्शन देख रहे हैं भाई। देखो आज तो 3 बंदे हैं, उस हिसाब से कुछ ज़्यादा लकड़ी देखेंगे, उठा के लेके आएंगे। अचड़ भी पकड़ा हूँ ना भाई हाथ में। हाँ तोड़ने के लिए। हाँ वो देखो तो वो मर गया है, जिंदा है वो, देखो पत्ते वत्ते कुछ नहीं है। नहीं वो नहीं होगा, नहीं होगा। वो जो पेड़ है ना, हाँ वो पेड़ में कांटा रहेगा, वो कांटे को निकाल के पत्ते में से डाल के खाओगे, जैसे पान की तरह लाल हो जाएगा। तो जलाने के लिए नहीं होगा ना? नहीं जला, वो जिंदा ही है, मर गया है? नहीं वैसे वो उसका स्टाइल ही है, मतलब वो जिंदा है। कमाल है भाई। इस तरफ भी रास्ता है, शायद इस तरफ रहेगा। पहाड़ी है, चढ़ना ही पड़ा आखिरकार। बाकी नीचे तो कुछ मिले नहीं, उम्मीद है यहाँ कुछ मिल जाए। भाई यहाँ पे भी सिर्फ पेड़ ही पेड़ नजर आ रहे हैं, मतलब हरे पेड़, सूखे लकड़ी तो नहीं। इतने मिले, देखो ये भी इतने पकड़े हैं, बाद में देखते हैं। बाकी गाड़ी में एक ही मोटा वाला है मेरे पास, अगर काम ना बने तो वो निकालेंगे।
भाई वॉल्यूम का लेवल अभी सही दिखा है तो? सब तो ठीक ठाक दिखा रहा है भाई। भाई पूछिए मत, बहुत बड़ा गड़बड़ हो गया दोस्तों। जानते हो भैया, अभी जो इतनी देर तक हमने वीडियो रिकॉर्ड किया, अभी तक जो वीडियो आपने देखा होगा, हाँ, माइक में एक माइनस बटन दिया रहता है। पता नहीं कंपनी ने क्यों दिया है। माइनस किसको चाहिए भाई? ऑडियो तो हमेशा क्लैरिटी में फुल वॉल्यूम में चाहिए ना। ये माइनस का बटन किस बेवकूफ़ ने लगा दिया उधर। वो हमेशा ही वो जो एक विंड स्क्रीन होता है हवा से प्रोटेक्शन के लिए, वो विंड स्क्रीन लगाते टाइम वो माइनस बटन ऑटोमेटिक दब जाता है, वॉल्यूम पूरा कम हो जाता है। उसके वजह से पहले भी 3-4 वीडियो के ऑडियो पूरा ख़राब हो गए थे हमारे। इको टाइप का वॉइस आएगा, पूरा लो वॉइस आएगा, साउंड बढ़ा के एडजस्ट करके सब करने से भी नहीं होगा। इको टाइप का बहुत ही बकवास ऑडियो सुनाई देगा। इसलिए काफ़ी सारे कंप्लेंट्स भी आए थे कमेंट्स में। तो इस बार दोस्तों पहले से ही मैं बता दे रहा हूँ, आज का ऑडियो भी लगभग ऐसा ही हो गया है। माइक का माइनस बटन दब गया था एक्सीडेंटली। अभी सारा जो ऑडियो है ना बकवास हो गया होगा। हमारा ऑडियंस भी मतलब हमें प्यार करने वाले हैं, कोई टेंशन नहीं है। बिल्कुल यही गुजारिश है, ऐसे ही प्यार देंगे। गुजारिश है यही है, आप लोग थोड़ा समझिए बात को, इस बार थोड़ा मैनेज कर लीजिए। बड़े बड़े लोगों से भूल हो जाता है और हमारे क्या हो, गलती हो गया, थोड़ा गलती हो गया अनजाने में वो माइनस का बटन दब गया। आज भी ऑडियो पूरा इतनी देर तक जो वीडियो चल रहा था थोड़ा ख़राब हो सकता है, थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा। बाकी मैं क्या सोच रहा हूँ, नेक्स्ट टाइम कल जाते ही वो माइक में माइनस बटन को उखाड़ के फेंक के उसको फेविक्विक चिपका के ऐसे सेट कर दूंगा, वो ज़िंदगी में कभी माइनस में ही नहीं जा पाएगा। खत्म, गुड बाय, बाय बाय, टाटा बाय बाय बोल रहे हो? वो बटन को कर दूंगा टाटा बाय बाय। तो पहले टमाटर का प्यूरी बन गया, अभी अदरक और प्याज दोनों का प्यूरी रेडी। खड़े मसाला पहले ही चिकन, हाँ चिकन ही डालेगा। ये नॉर्थ स्टाइल में एक नया रेसिपी बना। जो नॉनवेज का जो रहता है ना स्मेल, हाँ वो पूरा चला जाएगा। ये तो थोड़ा डिफरेंट प्रोसेस ही लग रहा है ना? हाँ, खड़े मसाले के साथ पहली बार मैं देख रहा हूँ। ऐसे खड़े मसाले के साथ तेल और खड़ा मसाला चिकन पूरा भुना जाएगा। अभी प्याज जाएगा। हाँ, थोड़ा ये जो करी रहे ना, थोड़ा स्वीटनेस आएगा थोड़ा। हरी मिर्ची। हाँ, हरी मिर्ची।
तो नाम कुछ रेसिपी कुछ नाम है क्या भाई? हाँ ये रेसिपी का कुछ नाम है क्या? ऐसे ऐसा नहीं बोलते जो अफगान चिकन ऐसे कुछ बोलते हैं ना। अफगान चिकन। पहले क्या प्याज प्यूरी डालूं या टमाटर प्यूरी? दोनों। ठीक है, पहले प्याज प्यूरी डाल रहा हूँ। डालूं क्या? हाँ आज देखो मुंह से भी धुआं निकल रहा है, देख रहे हो? पिछले कैंपिंग में तो नहीं निकला था, ये देखो। हाँ मतलब आज ठंड बढ़ गई, हाँ ठंड पड़ वापस आ गई। विंटर इज बैक। पानी के पास है ना, हाँ। इसलिए थोड़ा ठंड हो रही है भाई। बाप रे, कान वान पूरे ठंड हो गए। हाँ थोड़ा हो जाए। थोड़ा थोड़ा करके डालूं। हाँ चलो। हाँ हो जाए। ऐसे करने ना, मतलब करने से ना वो मसाला सारा मिल जाएगा और थोड़ा पानी होना चाहिए। खुशबू आ रहा है क्या? हाँ, आने लगी खुशबू अभी। पूरा जबरदस्त खुशबू आ रही है भाई। अभी क्या ग्रेवी के लिए पानी जा रहा है? हाँ थोड़ा सा पानी जाएगा। आग सही है ना, बता दे रहे ना, नहीं तो लकड़ियाँ डालते रहूँगे फिर। हाँ आग मतलब थोड़ा आग रहना चाहिए। ज़्यादा चाहिए क्या? हाँ मतलब मीडियम। तो मसाला वगैरह से डाल दिए, अभी अच्छी तरह पकना है उसका। ठंड भाई एक्सट्रीम ठंड हो रही है लेकिन। हाँ भाई बीच बीच में थोड़ा टॉर्च डालते रहना भाई। डाल दो क्योंकि अरे वो तो मैं भूल ही गया था। जैसे जैसे रात बढ़ते जाती है डर भी उतना पता ही नहीं है। वही तो, ये आते जो टाइम से एक बार भी नहीं डाला। इधर इधर डाल दो क्योंकि किनारे किनारे पे कोई पानी पीने के लिए आएंगे जानवर। हाँ जंगल की तरफ भी थोड़ा देख लेंगे। कोहरा हो गया है पूरा। हाँ देख रहे भाई, घना कोहरा एकदम। काफी थोड़ा हो गया। थोड़ा ग्रेवी थोड़ा गाढ़ा है। जब ये हो जाएगा भाई, हाँ मेरे जिम्मेदारी में छोड़ के यहाँ मैं थोड़ा घूम के आओ भाई। ठीक है ठीक है। तुम्हारी जिम्मेदारी मतलब मतलब इनके जिम्मेदारी में ये चूल्हा ये बर्तन सब जिम्मेदारी में रख के ये चिकन हाँ। पकड़ के ले जाएंगे बोल रही है। वही तो बोल रहे हो ना? वो नहीं भाई, ये चिकन थोड़ा मेरे जिम्मेदारी में छोड़ दो। चिकन मैं नहीं देखते छोड़ेंगे, रहूंगा ना। बर्तन वगैरह चूल्हा वगैरह तुम्हारी जिम्मेदारी छोड़ के हम चिकन थोड़ा लेके जाके आएंगे जंगल में। जो शेर भालू उनको थोड़ा खिलाना पड़ेगा ना। भालुओं को रिश्वत नहीं देंगे तो वो हमें रहने देंगे क्या यहाँ? भाई धनिया पत्ता डाल दे रहा हूँ। डाल दो भाई। अब कसूरी मेथी। हो गया भाई। हाँ हो गया भाई, उतर दीजिए। उतार देंगे, उतार ही देता हूँ। ये रेडी। अभी भी चावल थोड़े थोड़े गर्म है तो ढक के रख दिया था तो इसीलिए शायद, है ना? भाप निकल रहे देखो। हाँ ये एक्चुअली बड़े प्लेट दो ही है तो हाँ इसलिए जरूरत के हिसाब से लेंगे बाद में। हाँ एक साथ क्यों निकालेंगे, है ना? हाँ थोड़ा थोड़ा एकदम सॉलिड है कि नहीं ग्रेवी? सही है ना ग्रेवी? एकदम सही है। हो जाएगा हो जाएगा। हाँ थोड़ा
देखो चख लो कैसे है। सॉलिड खुशबू है, लेकिन चिकन पका है, मस्त पका है, पूरा गल गया है। क्या बना है भाई? गजब टेस्ट है, देखो। बोला था थोड़ा मीठा मीठा आएगा, स्वीटनेस। सही बोला था एकदम। मस्त टेस्टी आया है भाई, है ना? थोड़ा सा जो स्वीटनेस है ना वो प्याज से आया है। हाँ है? तो थोड़ा थोड़ा तीखा भी लग रहा है। हाँ, इतना तीखा नहीं रहेगा तो नॉनवेज टेस्टी भी नहीं लगेगा ना। नॉनवेज के लिए ये सही तीखापन है। ये स्वाद भाई की वजह से ही पॉसिबल हो पाया है कि नहीं? मैं तो कहता हूँ भैया बीच बीच में आते रहो, हमारा भी स्वाद बन जाएगा। आएंगे ना, अगली बार आएंगे तो नया रेसिपी बना के, नया थोड़ा अलग बनाएंगे, और एक नया रेसिपी के साथ। मैं तो कहता हूँ नेक्स्ट टाइम भाई जब आएंगे ना मटन बनाएंगे। हाँ। है ना? पहले वीडियो में आए थे मशरूम भी काफ़ी बढ़िया बना था भाई। लाल मांस बनाएंगे मटन में। मटन बनाएंगे बिल्कुल, मज़ा आ जाएगा नए रेसिपी के साथ। हम तो 2-3 बार कोशिश किए थे। एक बार मटन का अंगार, मटन हड्डी अंगार, पता नहीं क्या क्या बन गया था। ओहो, क्यों जल गया था क्या? जल गया था, अच्छे से नहीं हो पाया। हाँ। अगली बार भैया के भरोसे ही बनाएंगे। ये भाई लोग तो पूरा ऑलरेडी लेट के रेडी है, पूरा लेटने के लिए। क्या करें, पूरा ठंडा, इतना ठंडा हो रहा है पूरा। बाहर ठंड बढ़ गई है, बाप रे। अंदर लेकिन वार्म है। देखो हाँ, अंदर पता नहीं चल रहा है। पता नहीं चल रहा है। वो थोड़ा सा भीग गया, देखो कोहरे की वजह से। वो देख रहे हो पीछे? हाँ। पीछे का थोड़ा टच हो गया, भीग गया पूरा, ऊपर से भीग गया है, लेकिन अंदर शुक्र है वार्म है। आग भी काफ़ी सेक लिया, हाँ। गर्मा गर्म खाना पेट भर के खा लिया। मस्त नींद चाहिए भाई अभी तो। हाँ, मस्त टेस्टी भी था भाई। इसलिए बोलता हूँ बीच बीच में भैया नहीं आएंगे बोलने से भी उठा के लेके आएंगे। भैया अभी नहीं छोड़ेंगे भाई, तुम्हारा हाथ का खाना खा के पूरा। आएंगे ना, अभी जैसे भी करके भैया को लाना पड़ेगा बीच बीच में। नहीं आते रहना भाई। आएंगे ना। भैया अगर नहीं आया तो भाभी जी को कॉल करके भेजो भैया को, बोलेंगे ना। कंफर्ट है तो देखो आज छोटा टेंट। हाँ ठीक है, सही है, अच्छा है। चलेगा तो। हाँ, 5-6 घंटे की ही तो बात है क्या। हाँ हाँ।